गुड मॉर्निंग ऑल स्टूडेंट। तो फिर से वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उड़ान नर्सिंग क्लासेस। तो सभी स्टूडेंट अपनी पेन कॉपी निकाल लीजिए और एक प्रॉपर तरीके से नोट्स बनाइए। चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में जो हम पढ़ेंगे हार्ट से रिलेटेड दो टॉपिक को क्लियर करने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक क्या रहेगा हमारा, ऑस्कल्टेशन ऑफ हार्ट साउंड एंड सर्कुलेशन ऑफ हार्ट। ये दो टॉपिक हम क्या करने वाले हैं, क्लियर करने वाले हैं आज के क्लास के अंदर। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे ऑस्कल्टेशन ऑफ हार्ट साउंड। सबसे पहले आपके अंदर एक क्वेश्चन बनना चाहिए, सर ये बताइए ऑस्कल्टेशन का मीन्स क्या होता है। तो ऑस्कल्टेशन का जो मीन्स होता है अपने आप में क्या होता है, लिशन यानी कि सुनना। ऑस्कल्टेशन का मीन्स क्या होता है, लिशन यानी कि क्या, सुनना। तो ऐसे हार्ट के कितने पॉइंट हैं जहां से हम हार्ट की साउंड को क्या कर सकते हैं, लिशन कर सकते हैं। यानी कि कितने पॉइंट है जहां से हम हार्ट की साउंड को क्या कर सकते हैं, लिशन करते हैं, कर सकते हैं। तो कितने पॉइंट होते हैं, 5 पॉइंट्स होते हैं। कितने होते हैं, 5 पॉइंट्स होते हैं जहां से हम हार्ट की साउंड को क्या कर सकते हैं, लिसन कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं 5 पॉइंट्स कौन कौन से होते हैं। तो क्या टॉपिक रहेगा आज का हमारा, पहले सबसे फर्स्टली ऑस्कल्टेशन पॉइंट ऑफ हार्ट साउंड। तो हम क्या जानेंगे, ऑस्कल्टेशन मींस क्या होता है। ऑस्कल्टेशन क्या, ऑस्कल्टेशन का मीन्स क्या होता है, ऑस्कल्टेशन का मीन्स होता है लिशन। क्या, लिशन, लिशन यानी कि सुनना। एंड बात करें कितने पॉइंट होते हैं जहां से हम हार्ट की साउंड को क्या कर सकते हैं, लिसन कर सकते हैं। तो 5 पॉइंट्स होते हैं। कितने हैं, 5 पॉइंट्स, 5 पॉइंट्स ऑफ ऑस्कल्टेशन, ऑस्कल्टेशन ऑफ हार्ट साउंड। हर्ट साउंड को लिसन करने के लिए 5 पॉइंट होते हैं जहां से हम हर्ट साउंड को क्या कर सकते हैं, लिसन कर सकते हैं यानी कि सुन सकते हैं। जो पहला जो पॉइंट रहता है, पहला जो पॉइंट रहता है किस किस कौन सी साउंड को, हार्ट की 5 साउंड को कौन कौन सी, सबसे पहली आती है कौन सी, एपिकल बीट साउंड। इसका पॉइंट क्या होता है ये जानेंगे हम। दूसरा आता है हमारा आउटिक साउंड। आउटिक साउंड की बात करें तो इसका पॉइंट क्या होता है, सुनने का। तीसरी आती है हमारी पल्मोनिक साउंड। पल्मोनिक साउंड का क्या हमारा पॉइंट रहता है, सुनने का। एंड चौथी आती है कार्डिक इरप्स पॉइंट, उसका पॉइंट क्या होता है, सुनने का। एंड जो फिफ्थ आती है साउंड यानी कि ट्राइकस्पिड साउंड, उसे सुनने का हमारा पॉइंट क्या होता है, ये हम बात करेंगे। 5 पॉइंट्स होते हैं यानी कि किसके, हार्ट साउंड को लिसन करने के लिए कौन कौन से पॉइंट होते हैं, हार्ट की साउंड होती है कौन कौन सी, 5 साउंड को करने के लिए 5 पॉइंट्स होते हैं। ठीक है, पहली आती है एपिकल बीट साउंड, एपिकल बीट साउंड। दूसरी आती है आउटिक साउंड, आउटिक साउंड। एंड तीसरी आती है पल्मोनिक साउंड, पल्मोनिक साउंड। एंड चौथी जो आती है वो आती है कार्डिक एरप साउंड, कार्डियक एरप साउंड। एंड पांचवी जो आती है वो आती है ट्राइकस्पिड साउंड, ट्राइकस्पिड साउंड। हार्ट की ये साउंड है कौन सी, एपिकल बीट साउंड, आउटिक साउंड, पल्मोनिक साउंड, कार्डिक इरप साउंड एंड ट्राइकस्पिड साउंड। अब इन साउंड के क्या करेंगे हम, पॉइंट देखेंगे। इस एपिकल बीट साउंड के पॉइंट कहाँ है जहां से हम इसको सुन सकते हैं। इसके अंदर से तो ज्यादातर क्वेश्चन जो देखने को मिलता है वो एपिकल बीट साउंड से देखने को मिलता है। एपिकल बीट साउंड आपसे पूछ लेता है, बताइए एपिकल बीट साउंड को कहां से लिसन कर सकते हैं। इसमें वेरिएशन क्या बनता है कि एडल्ट के अंदर बताइए कि एपिकल बीट साउंड को कहां से लिसन कर सकते हैं, एंड प्रेगनेंसी और चिल्ड्रन के अंदर कहां से एपिकल बीट साउंड को क्या करते हैं, लिसन करते हैं। दूसरा आता है आउटिक साउंड का क्या पॉइंट रहता है लिसन करने का। एंड तीसरा पॉइंट आता है पल्मोनिक साउंड को लिसन करने का क्या पॉइंट रहता है। एंड फोर्थ है कार्डिक इरप्ट साउंड को हमें लिसन करना है तो क्या पॉइंट रहता है। एंड 5 यानी कि ट्राइकस्पिड साउंड को लिसन करने का पॉइंट क्या होता है। तो सभी के पॉइंट के बारे में याद करेंगे, इन साउंड को लिसन करने के लिए क्या क्या पॉइंट रहते हैं। तो उसके सबसे पहले पढ़ेंगे हम एपिकल बीट साउंड। क्या पढ़ेंगे हम, एपिकल बीट साउंड, एपिकल बीट साउंड को लिसन करने के लिए क्या पॉइंट रहता है। पहले पढ़ेंगे हम एपिकल बीट साउंड, एपिकल बीट साउंड। एपिकल बीट साउंड
तो कि इसका क्या पॉइंट रहता है इसे लिशन करने का। तो लिशन कहां से करते हैं, लिशन करते हैं इसे लिशन। तो लिशन कहां से करते हैं, इसे करते हैं एडल्ट। आप लिशन की एपिकल बीट साउंड की आपसे पूछता है कि एडल्ट के अंदर कहां से किस पॉइंट से लिशन करेंगे, एंड प्रेग्नेंसी चिल्ड्रन के अंदर किस पॉइंट से हम इसे क्या करेंगे, लिशन करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लें एडल्ट के अंदर, किसके अंदर, एडल्ट के अंदर किससे करते हैं, किस पॉइंट से करते हैं, ठीक है एडल्ट के अंदर। तो एडल्ट के अंदर जो करते हैं वो करते हैं फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस एट लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन, मिड क्लेविकुलर लाइन। अब आपसे पूछ लेता है बताइए प्रेगनेंसी और चिल्ड्रन के अंदर, तो अब बात करेंगे हम प्रेगनेंसी एंड चिल्ड्रन के अंदर कहां से क्या करते हैं, लिशन करते हैं, लिशन करते हैं। एंड प्रेगनेंसी चिल्ड्रन की बात करें तो कहां से लिशन करते हैं, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस एट लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन। हमने क्या कहा, लिशन एडल्ट के अंदर कहां से करते हैं, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस एंड लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन। अब प्रेगनेंसी चिल्ड्रन के अंदर एग्जाम में पूछा जाए कि बताइए प्रेगनेंसी एंड, या आपसे प्रेगनेंसी पूछ ले या चिल्ड्रंस पूछ ले, तो एपिकल बीट साउंड को कहां से लिसन करते हैं, तो वो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस एट लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन से क्या करते हैं, इसे लिसन करते हैं। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा सर बताइए इंटरकोस्टल स्पेस क्या होता है, ये लेफ्ट मिड क्लेविकुलर पॉइंट कहां होता है, ठीक है। तो इसे हम आपको एक डायग्राम के थ्रू समझाएंगे, ठीक है, इन पॉइंट को। एंड बात कर लेते हैं सबसे पहले इंटरकोस्टल स्पेस क्या होता है। इंटरकोस्टल स्पेस की बात करें तो दो रिब्स के बीच की स्पेस को क्या बोलते हैं हम, इंटरकोस्टल स्पेस बोलते हैं। क्या कहा मैंने कहा कि दो रिब्स के बीच के स्पेस को क्या बोलते हैं हम, इंटरकोस्टल स्पेस बोलते हैं। चलिए आपको डायग्राम के थ्रू आपको इन पॉइंट को समझा दे रहा हूं, ठीक है। एक डायग्राम के थ्रू आपको इन पॉइंट को क्या हूं समझाऊंगा मैं, ठीक है। आपको कंसंट्रेट करना है, अच्छे से डायग्राम को समझना है, मैं क्या आपको बताना चाह रहा हूं, ठीक है। ये क्या बनाया हमने, स्टर्नम बनाया। क्या बनाया हमने, स्टर्नम। स्टर्नम की बात करें, स्टर्नम से क्या अटैच होती है, रिब्स अटैच होती हैं। क्या अटैच होती हैं, रिब्स अटैच होती हैं। ये बना लिया हमने रिब्स। ये क्या बनाया हमने, स्टर्नम बनाया। स्टर्नम से क्या होती है, अटैच रिब्स होती है। कितनी रिब्स अटैच होती है, यानी कि रिब्स की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ रिब्स कितनी होती है, 24 होती है। अगर पेयर की बात करें तो कितनी पेयर में होती है, 12 पेयर में क्या होती है, रिब्स होती है। ये स्टर्नम से रिब्स अटैच है। हमने 6 रिब्स बना लिया अभी हाल फिलहाल के लिए आपको समझाने के लिए, क्योंकि 6 से ही हमें क्या करा काम चल जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या कहा, इंटरकोस्टल स्पेस क्या होता है, दो रिब्स के बीच की स्पेस बचा है। ये रिब्स, पहली रिब्स, दूसरी रिब्स, और दो रिब्स के बीच में स्पेस क्या बोलते हैं, इंटरकोस्टल स्पेस बोलते हैं। एरी रिब्स और एरी रिब्स, इस रिब्स के बीच में स्पेस को क्या बोलेंगे हम, इंटरकोस्टल स्पेस बोलेंगे। यानी कि दो रिब्स के बीच को स्पेस को क्या बोलेंगे हम, इंटरकोस्टल स्पेस बोलेंगे। अब इसमें क्या बोला, ये कौन सा स्पेस है, फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस है। क्या है, फर्स्ट। ये कौन सा, थर्ड। ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स। ऐसे क्या होते हैं, इंटरकोस्टल स्पेस होते हैं। टोटल नंबर ऑफ इंटरकोस्टल स्पेस कितने होते हैं, 6 से 11 इंटरकोस्टल स्पेस होते हैं। कितने होते हैं,
रिब्स कितनी होती है 12 पेयर होती हैं, तो इंटरकोस्टल स्पेस कितने बनेंगे 11 इंटरकोस्टल स्पेस बनेंगे। ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां इंटरकोस्टल स्पेस। अब इसमें हम एक लाइन करते हैं, लाइन ड्रॉ करते हैं जो स्टर्नम के बीच, स्टर्नम से बिल्कुल जस्ट बगल से क्या करते हैं एक लाइन ड्रॉ करते हैं। क्या करते हैं, ये लाइन ड्रॉ की, लाइन ड्रॉ की। इस लाइन को क्या बोलेंगे हम, इस लाइन को बोलेंगे हम पैरा स्टर्नल बॉर्डर। क्या, पैरा स्टर्नल, स्टर्नल बॉर्डर क्या बोलेंगे हम, पैरा स्टर्नल बॉर्डर बोलेंगे। और बट ये क्या है लेफ्ट साइड में, तो हम इसे क्या बोलेंगे लेफ्ट पैरा स्टर्नल बॉर्डर बोलेंगे। क्या बोलेंगे हम, लेफ्ट पैरा स्टर्नल बॉर्डर, लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर। ठीक है, क्या बोलेंगे हम, लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर बोलेंगे। इस लाइन को बोलते हैं पैरास्टर्नल बॉर्डर, जो कि स्टर्नम से जस्ट क्या है बगल से है, और जो लेफ्ट साइड में, इसलिए वजह हम क्या बोल रहे थे लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर बोल रहे हैं। दूसरी लाइन खींचते हैं, दूसरी लाइन खींचते हैं, तो दूसरी लाइन जो खींचते हैं इस लाइन को क्या बोलते हैं मिड क्लेविकुलर लाइन। क्या बोलते हैं, यानी क्लेविकल के बीच, जस्ट बीच से क्या एक लाइन खींची, यानी कि मिडिल से क्या खींची, एक लाइन खींची। ये क्या है हमारी क्लेविकल बोन है, क्लेविकल बोन के जस्ट बीच से एक लाइन खींची, उस लाइन को क्या कहते हैं हम मिड क्लेविकुलर लाइन बोलते हैं। और ये लेफ्ट साइड में से हम क्या बोलेंगे लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन, मिड क्लेविकुलर लाइन क्या बोलेंगे हम लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन बोलेंगे। अब एक लाइन और खींचेंगे, इसे बोलेंगे हम एक्सिलरी लाइन। क्या बोलेंगे हम, एक्सिलरी लाइन, एक्सिलरी लाइन बोलते हैं। और ये लेफ्ट साइड में, तो क्या बोलेंगे हम इसे लेफ्ट एक्सिलरी लाइन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, लेफ्ट एक्सिलरी लाइन, लेफ्ट एक्सिलरी लाइन। ये हमारी क्या है एक्जिला है, क्या है हमारी एक्जिला, एक्जिला के जस्ट एक्जिला से क्या खींचेंगे लाइन खींचेंगे, लाइन खींची तो ये कौन सी लाइन है एक्सिलरी लाइन है। क्या है एक्सिलरी लाइन। एक आती है एक्जिला के जस्ट मिडिल से खींचते तो उसे क्या बोलते हैं मिड एक्सिलरी लाइन। क्या, मिड एक्सिलरी लाइन। एक पीछे से खींचते हैं पोस्टीरियर साइड से खींचते उसे क्या बोलते हैं पोस्टीरियर एक्सिलरी लाइन बोलते हैं। तो ये क्या है एक्सिलरी लाइन। एक्सिलरी लाइन किस लेफ्ट साइड में, तो क्या बोलेंगे हम लेफ्ट एक्सिलरी लाइन बोलेंगे। एक लाइन आती है इससे क्या बोलेंगे हम मिड एक्सिलरी लाइन, लेफ्ट मिड एक्सिलरी लाइन। क्या बोलेंगे हम लेफ्ट मिड एक्सिलरी लाइन। ठीक है, एक्जिला से कितनी लाइन जाती है, 3 लाइन जाती है। जहां से एक्जिला स्टार्ट हो रही है उससे क्या बोलेंगे एक्सिलरी लाइन, इसे एंटीरियर एक्सिलरी लाइन भी बोलते हैं। यानी कि ये क्या है एंटीरियर साइड में, इसे क्या बोलेंगे एंटीरियर एक्सिलरी लाइन बोलेंगे। एक्जिला के जस्ट बीच से लाइन खींचेंगे उसे मिड एक्सिलरी लाइन बोलेंगे। और एक्जिला के जस्ट पोस्टीरियर साइड से लाइन खींचेंगे उसे क्या बोलेंगे हम पोस्टीरियर एक्सिलरी लाइन बोलेंगे। तो हमने ये 4 लाइन बताई आपको, लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर एंड लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन एंड लेफ्ट एक्सिलरी, लेफ्ट एक्सिलरी लाइन एंड लेफ्ट मिड एक्सिलरी लाइन। ये 4 लाइन बताई हमने, इंटरकोस्टल स्पेस बनाई फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स। ये क्या बताया मैंने इंटरकोस्टल स्पेस बनाई। ठीक है, इसी तरह क्या होती है राइट साइड में भी इसी तरह लाइन होती है, इसे क्या बोलेंगे हम राइट पैरास्टर्नल बॉर्डर बोलेंगे। दूसरी लाइन खींची इसे क्या बोलेंगे हम राइट मिड क्लेविकुलर लाइन बोलेंगे। एंड तीसरी लाइन खींची इसे क्या बोलेंगे हम राइट एक्सिलरी लाइन बोलेंगे। एंड चौथी जो लाइन खींची इसे क्या बोलेंगे हम इसे बोलेंगे राइट मिड क्लेविकुलर, राइट मिडिल एक्सिलरी लाइन बोलेंगे चौथी को। इसी तरह से लिखना है, इसमें लिख रहा है इसे क्या कर देना राइट कर देना है। ठीक है, ये आपको डायग्राम समझ में आ गया होगा। एक पार्ट होता है किसका स्टर्नम का नीचे वाला पार्ट, इससे क्या बोलते हैं हम जीफॉइड प्रोसेस। क्या बोलते हैं जीफॉइड प्रोसेस, जीफॉइड प्रोसेस। ये डायग्राम आप बना ले और अच्छे से समझ ले। मैंने क्या बताया, मैंने आपको बताया कि एपिकल बीट साउंड को कहां से लिसन करते हैं। तो मैंने बताया एडल्ट के अंदर करते हैं फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। कहां से, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस से करते हैं। और कौन सी लाइन पे, मिड क्लेविकुलर लाइन से क्या करते हैं, लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन से क्या करते हैं लिसन करते हैं। यानी ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस यहां से करेंगे। ठीक है, लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन, कौन सी लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन से क्या करेंगे हम इसे लिसन करेंगे। ठीक है, कौन सी को एपिकल बीट साउंड को। एंड पूछे चिल्ड्रन ऑफ प्रेगनेंसी के अंदर किस कहां से लिसन करते हैं, तो वो करते हैं फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस एंड मिड क्लेविकुलर लाइन।
ठीक है, ये कौन सा स्पेस है, फोर्थ स्पेस है। और लाइन कौन सी, मिड क्लेविकुलर लाइन कौन सी साइड में, लेफ्ट साइड में क्या करते हैं, इसको लिसन करते हैं। ये चीज आप समझ जाइए। इसी से रिलेटेड आपको सारे पॉइंट बताऊंगा कि आउटिक साउंड का कौन सा पॉइंट रहता है लिसन करने का, एंड पल्मोनिक साउंड का जो पॉइंट रहता है वो क्या रहता है लिसन करने का, एंड कार्डिक इरप्स साउंड लिसन करने का क्या पॉइंट रहता है, एंड ट्राइकस्पिड साउंड को सुनने का क्या पॉइंट रहता है, ये आपको बताऊंगा। ये डायग्राम आपको समझ में आ गया होगा तो आगे वाले भी जो हमारे लिसन करने के पॉइंट होंगे वो भी आप अच्छे से समझ जाएंगे। ठीक है, डायग्राम आप बना लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, अब हमारी जो सेकंड साउंड थी वो कौन सी साउंड थी, आउटिक साउंड। आउटिक साउंड को लिसन करने के लिए क्या पॉइंट रहता है ये हम जानेंगे। ठीक है, आउटिक साउंड, सेकंड क्या रहेगा हमारा, आउटिक साउंड। आउटिक साउंड, आउटिक साउंड को लिसन करने का क्या पॉइंट रहता है, तो लिसन कहां से करते हैं, लिसन कहां से करते हैं, इससे करते हैं सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, इंटरकोस्टल स्पेस एट राइट पैरास्टर्नल बॉर्डर। कहां से लिसन करते हैं, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस एट राइट पैरास्टर्नल बॉर्डर, यानी कि राइट पैरास्टर्नल कहा, क्या बताया मैंने आपने, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस एट राइट पैरास्टर्नल बॉर्डर से क्या करते हैं, लिसन करते हैं किसको, आउटिक साउंड को। अब तीसरी जो साउंड आती है वो आती है हमारी पल्मोनिक साउंड। क्या आती है, पल्मोनिक साउंड, पल्मोनिक साउंड, पल्मोनिक साउंड। पल्मोनिक साउंड को लिसन कहां से करते हैं, तो लिसन की बात करें तो इसे कहां से करते हैं, इसे करते हैं सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, स्पेस एट लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर, एक्सटर्नल बॉर्डर। दोनों की बात करें यानी कि ऑस्कल्टेशन पॉइंट की बात करें यानी कि लिसनिंग पॉइंट की बात करें तो दोनों में क्या अंतर है, आउटिक और पल्मोनिक में, इसमें सेम है, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, पर इससे किसमें करते, इसे लिसन करते राइट पैरानल एक्सटर्नल बॉर्डर से, इसे करते लेफ्ट पैरानल एक्सटर्नल बॉर्डर से क्या करते, लिसन करते। ये दोनों के अंदर क्या है, डिफरेंस है। अब बात करते हैं चौथा हमारा आता है, क्या आता है, कार्डिक इरप्स पॉइंट, कार्डियक इरप्स पॉइंट। कार्डिक इरप्स पॉइंट की बात करें तो इट इज क्या है, इट इज क्या है, कार्डिक इरप्स पॉइंट क्या है, बेस्ट ऑस्कल्टेशन पॉइंट ऑफ सेकंड हार्ट साउंड, या फिर सेकंड हार्ट साउंड को लिसन करने का क्या है, बेस्ट पॉइंट होता है कार्डिक इरप्स पॉइंट। क्या, कार्डिक इरप्स पॉइंट। ठीक है, तो ये क्या है, इट इज बेस्ट, इट इज बेस्ट के लिए मोस्ट, इट इज मोस्ट ऑस्कल्टेशन, ऑस्कल्टेशन पॉइंट ऑफ S2 हार्ट साउंड, S2 हार्ट साउंड, S2 हार्ट साउंड जिसे हम क्या बोलते हैं, डब बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डब। S1 क्या होती है, लब होती है, S2 क्या होती है, डब साउंड होती है। ठीक है, इट इज मोस्ट ऑस्कल्टेशन पॉइंट ऑफ S2 हार्ट साउंड। एंड लिसन कहां से करते हैं इसे, लिसन की बात करें तो लिसन कहां से करते हैं, इसे लिसन करते हैं थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, स्पेस एट लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर। कार्डिक इरप्स पॉइंट साउंड को कहां से लिसन करते हैं, इसे करते हैं थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस एट लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर से क्या करते हैं, इसको लिसन करते हैं। अब बात है पांचवी साउंड हमारी क्या थी, ट्राइकस्पिड साउंड। क्या थी हमारी, ट्राइकस्पिड साउंड। ट्राइकस्पिड साउंड को कहां से लिसन करते हैं, इसे कहां से करते हैं, इसे फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस एंड नियर द लेफ्ट साइड में नियर द जी4 प्रोसेस, कहां से लिसन करते हैं,
जीफॉर्ड प्रोसेस के जस्ट क्या होता है, पास से करते हैं लेफ्ट साइड से, ठीक है। और स्पेस कौन सा रहेगा, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस रहेगा, ठीक है। पांचवी साउंड की बात करें तो पांचवी साउंड का आंसर ट्राइकस्पिड साउंड, ट्राइकस्पिड साउंड, ट्राइकस्पिड साउंड। ट्राइकस्पिड साउंड को कहां से लिसन करते हैं, इसकी लिसन की बात करें तो इसको लिसन कहां से करते हैं, इसे करते हैं फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, इंटरकोस्टल स्पेस एट लेफ्ट साइड, एट लेफ्ट साइड नियर द जीफॉर्ड प्रोसेस, जीफॉर्ड प्रोसेस। मैंने आपको बताया था जीफॉर्ड प्रोसेस कहां होता है, जो कि किसका पार्ट होता है, स्टर्नम का पार्ट होता है, नीचे वाला पार्ट क्या होता है, जीफॉर्ड प्रोसेस होता है। तो ट्राइकस्पिड साउंड को कहां से लिसन करते हैं, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस एट लेफ्ट साइड एंड नियर द जीफॉर्ड प्रोसेस, ठीक है। ये हो गया लिसन करने का लिए, हमारा टॉपिक क्लियर होता है ऑस्कल्टेशन पॉइंट ऑफ हार्ट साउंड। एंड नेक्स्ट टॉपिक जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम सर्कुलेशन ऑफ हार्ट, हार्ट के सर्कुलेशन को पढ़ेंगे। चलिए नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ते हैं। क्या है हमारा, सर्कुलेशन ऑफ हार्ट क्या है, सर्कुलेशन ऑफ हार्ट। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, सर्कुलेशन ऑफ हार्ट। हार्ट की सर्कुलेशन की बात करेंगे। हार्ट के सर्कुलेशन की सबसे पहले बात करें तो कितने टाइप्स होते हैं, दो टाइप्स होते हैं, एक तो सिस्टमिक सर्कुलेशन और एक होता है पल्मोनिक सर्कुलेशन। सिस्टमिक सर्कुलेशन यानी कि ऐसा सर्कुलेशन जो कि हमारी बॉडी सिस्टम के अंदर हो रहा होता है, यानी पूरी बॉडी के अंदर क्या हो रहा है, सर्कुलेट हो रहा होता है। एक पल्मोनिक साउंड की बात करें तो पल्मोनिक सर्कुलेशन की बात करें तो पल्मोनिक सर्कुलेशन यानी कि किस में सर्कुलेट हो रहा है, सिर्फ लंग्स के अंदर। पल्मोनिक वर्ड आया तो किससे रिलेटेड होगा, लंग्स से रिलेटेड होगा। तो सर्कुलेशन की बात करें, टू टाइप्स ऑफ सर्कुलेशन, कितने, टू टाइप्स ऑफ सर्कुलेशन। क्या सर्कुलेशन कितने, टू टाइप्स। पहले की बात करते हैं, पहला क्या होता है, पहला होता है सिस्टमिक सर्कुलेशन, सिस्टमिक सर्कुलेशन। दूसरा होता है हमारा पल्मोनिक सर्कुलेशन। क्या, पल्मोनिक सर्कुलेशन। दूसरा होता है हमारा पल्मोनिक सर्कुलेशन। बात करें हम सिस्टमिक सर्कुलेशन को तो इसके बोलते हैं ग्रेटर सर्कुलेशन भी बोलते हैं। पल्मोनिक सर्कुलेशन की बात करते हैं क्या बोलते हैं हम, लेसर सर्कुलेशन भी हम बोलते हैं। तो सबसे पहले हम डील करेंगे सिस्टमिक सर्कुलेशन के बारे में, सिस्टमिक सर्कुलेशन कैसे होता है, ठीक है। एक फ्लो चार्ट बनाएंगे सिस्टमिक सर्कुलेशन का, ठीक है। पहले हम पढ़ेंगे सिस्टमिक सर्कुलेशन। सिस्टमिक सर्कुलेशन, सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहला पॉइंट क्या बनता है, इट इज अ ग्रेटर सर्कुलेशन। क्या है, इट इज ग्रेटर सर्कुलेशन, इट इज ग्रेटर सर्कुलेशन, ठीक है। सेकेंड पॉइंट क्या बनता है, ये एंड कहां से होता है, स्टार्ट कहां से होता है, स्टार्ट कहां से होता है एंड एंड कहां पे होता है। तो स्टार्ट की बात करें, स्टार्ट कहां से होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल से, यानी कि लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड क्या होता है, पंप होता है। एंड एंड कहां पे होता है, ये होता है राइट एट्रियम के अंदर क्या होता है, एंड होता है। यानी कि स्टार्ट कहां से होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल एंड एंड कहां पे होता है, राइट एट्रियम के अंदर, ठीक है, राइट एट्रियम के अंदर, राइट एट्रियम के अंदर, राइट एट्रियम। ये हमने क्या बनाया, हार्ट बनाया जिसके 4 चैम्बर्स पढ़ाए थे मैंने आपको, राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। यहां से ये सिस्टमिक सर्कुलेशन यहां से स्टार्ट होता है ओटा से, और खत्म कहां पे होता है, यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे राइट एट्रियम के अंदर क्या होता है, खत्म होता है। स्टार्ट कहां से होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल से, और एंड कहां होता है,
राइट एट्रियम के अंदर। अब इसका हम फ्लो चार्ट बना लेते हैं, कैसे स्टार्ट होता है और कैसे एंड होता है। ठीक है, ये बनाया हमने लेफ्ट वेंट्रिकल। क्या बनाया, इधर से बना ले, ठीक है, लेफ्ट वेंट्रिकल। ये क्या हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड किस में आया, आउटा के अंदर। किसके अंदर आया, आउटा के अंदर। आउटा से किस में आया, आर्टरी के अंदर। किसके अंदर आया, आर्टरी के अंदर। आर्टरी के अंदर। आर्टरी के बाद किस में आया, आर्टेरियोल के अंदर। आर्टेरियोल के बाद किस में आया, आर्टेरियोल के बाद किस में आया ब्लड, टर्मिनल आर्टेरियोल के अंदर। टर्मिनल आर्टेरियोल। इसके बाद किस में आया, कैपिलरी के अंदर। किसके अंदर आया, कैपिलरी के अंदर। किसमें आया, कैपिलरी के अंदर आया। लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड किसमें आया, आउटा के अंदर आया। आउटा से किसमें आया, आर्टरी के अंदर आया। आर्टरी से किसमें आया, आर्टेरियोल के अंदर आया। आर्टेरियोल से टर्मिनल आर्टेरियोल के अंदर आया। टर्मिनल आर्टेरियोल से कहां आया, कैपिलरी में आया। क्या आया, कैपिलरी में आया। अब कैपिलरी के अंदर ही क्या होता है, ब्लड का एक्सचेंज होता है। यानी कि ब्लड क्या करता है, टिश्यू से क्या लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड ले लेता है और ऑक्सीजन क्या है, दे देता है। यहां से क्या है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड चल रहा होता है। ठीक है, लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया किसमें, आउटा के अंदर आया। आउटा किसमें आया, आर्टरी के अंदर आया। आर्टरी से किसमें आया, आर्टेरियोल के अंदर आया। आर्टेरियोल से टर्मिनल आर्टेरियोल के अंदर आया। टर्मिनल आर्टेरियोल से किसमें आया, कैपिलरी के अंदर आया। कैपिलरी में क्या होता है, ब्लड का क्या होता है, एक्सचेंज होता है। यानी कि ब्लड टिश्यू से कहता है कि ला भाई मुझे कार्बन डाइऑक्साइड दे दे, ऑक्सीजन ले ले। क्या कहेगा, कार्बन डाइऑक्साइड दे दे और ऑक्सीजन ले ले। यहां पे क्या होगा, गैसेस का एक्सचेंज होगा। ठीक है, गैसेस एक्सचेंज। आपसे पूछ ले कि गैसेस का एक्सचेंज कहां होता है, तो कैपिलरी के अंदर होता है। अब कैपिलरी से क्या जाएगा, डीऑक्सीनेटेड ब्लड जाएगा। यानी कि आर्टरी ने जो हमारी कैपिलरी उन्होंने क्या किया, क्या किया, उन्होंने कहा कि कार्बन डाइऑक्साइड दे दो और ऑक्सीजन ले लो। यानी कि कैपिलरी से क्या हुआ, ऑक्सीजन तो दे दी टिश्यू को या सेल को, सेल ने क्या दे दी, कार्बन डाइऑक्साइड दे दी। यहां से ब्लड क्या हो गया, डीऑक्सीजनेटेड हो गया, यानी कि अशुद्ध ब्लड हो गया। अशुद्ध ब्लड किस में आया, वेन्यूल में आया। किस में आया, वेन्यूल। वेन्यूल आया। वेन्यूल से ब्लड किस में गया, किस में गया, ये गया वेन के अंदर। वेन से ब्लड किस में गया, वेन से ब्लड किस में गया, इंफीरियर वेना कावा और सुपीरियर वेना कावा, आईवीसी और एसवीसी। और फिर इसके बाद ब्लड किस में गया, राइट एट्रियम के अंदर। किसके अंदर गया, राइट एट्रियम के अंदर। राइट एट्रियम। सिस्टमिक सर्कुलेशन पढ़ा हमने। सिस्टमिक सर्कुलेशन की बात करें तो हमने क्या कहा, ये ग्रेटर सर्कुलेशन होता है। एंड स्टार्ट कहां से होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल से स्टार्ट होता है। एंड कहां पे होता है, राइट एट्रियम के अंदर वो एंड होता है। लेफ्ट वेंट्रिकल ने क्या किया, ब्लड को पंप किया। किसमें किया, आउटा में गया। आउटा से किसमें आया, आर्टरी के अंदर आया। आर्टरी से किसमें आया, आर्टेरियल के अंदर आया। आर्टेरियल से किसमें आया, टर्मिनल आर्टेरियल में आया। टर्मिनल आर्टेरियल के अंदर किसमें आया, कैपिलरी में आया। कैपिलरी में क्या हुआ, ब्लड का एक्सचेंज हुआ। यानी कि ब्लड ने कहा, क्या कहा टिश्यू से, ले भाई ऑक्सीजन ले ले और कार्बन डाइऑक्साइड दे दे। तो इसमें क्या आ गई, कार्बन डाइऑक्साइड आ गई, यानी डीऑक्सीनेटेड ब्लड हो गया। डीऑक्सीनेटेड ब्लड किसमें आया, वेन्यूल के अंदर आया। वेन्यूल से ब्लड किसमें आया, वेन के अंदर आया। वेन से किसमें गया, इंफीरियर वेना कावा, सुपीरियर वेना कावा। इससे किसमें गया, राइट एट्रियम के अंदर गया। ये पढ़ा हमने सिस्टमिक सर्कुलेशन। अब एक क्वेश्चन बनता है कि बताइए लार्जेस्ट आर्टरी ऑफ द, लार्जेस्ट आर्टरी ऑफ द बॉडी। तो आर्टरी की बॉडी की सबसे बड़ी आर्टरी कौन सी है, अओर्टा। एंड स्मॉलेस्ट आर्टरी ऑफ द बॉडी कौन है, कैपिलरी। क्या है, कैपिलरी। क्वेश्चन बनते, क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, लार्जेस्ट आर्टरी ऑफ द बॉडी। तो आपका आंसर क्या रहेगा, अओर्टा। क्या रहेगा, अओर्टा। एंड दूसरा क्वेश्चन क्या बनता है, स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट आर्टरी ऑफ द बॉडी। तो स्मॉलेस्ट आर्टरी क्या बोलोगे आप, कैपिलरी। क्या बोलोगे, कैपिलरी।
आपसे पूछ ले कि लार्जेस्ट वेन कौन सी होती है, तो क्या कहोगे आप? इंफीरियर वेना कावा। स्मॉलेस्ट वेन पूछे तो क्या बताओगे आप? वेन्यूल बताओगे। ठीक है, तो क्वेश्चन बनता है, क्या बनता है? क्वेश्चन इधर लिख लेना, ठीक है। ये क्वेश्चन बनता है, लार्जेस्ट वेन ऑफ द बॉडी, तो कौन सी होती है? कौन सी वेन होती है? इंफीरियर वेना कावा, यानी कि आईवीसी, इंफीरियर वेना कावा। एक क्वेश्चन बनता है, स्मॉलेस्ट वेन ऑफ द हार्ट, स्मॉलेस्ट वेन ऑफ द बॉडी, स्मॉलेस्ट वेन ऑफ द बॉडी, तो क्या रहेगा? वेन्यूल। वेन्यूल क्या है? स्मॉलेस्ट वेन है, स्मॉलेस्ट वेन है, क्या है? वेन्यूल। अब हम सर्कुलेट, हमने पढ़ा कि जो सर्कुलेशन होता है वो टू टाइप्स का होता है, सिस्टमिक सर्कुलेशन और क्या? पल्मोनिक सर्कुलेशन। हमने डील किया सिस्टमिक सर्कुलेशन, अब इसके बाद क्या पढ़ेंगे हम? पल्मोनिक सर्कुलेशन। ठीक है, पल्मोनिक सर्कुलेशन। क्या पढ़ने वाले? पल्मोनिक सर्कुलेशन। तो दूसरा था हमारा पल्मोनिक सर्कुलेशन, पल्मोनिक सर्कुलेशन। पल्मोनिक सर्कुलेशन की बात करें, इट इज अ लेसर सर्कुलेशन, इट इज लेसर सर्कुलेशन। बात करें स्टार्ट कहां से होता है और एंड कहां से होता है, तो हमने क्या बनाया? एक फिगर बनाया, जैसे कि हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, फर्स्ट क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। हार्ट, हार्ट के चार चैम्बर्स थे, राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। हमने देखा कि यहां से क्या जाता है, एक पल्मोनरी आर्टरी जा रही होती है, क्या जा रही होती है? पल्मोनरी, जो कि डीऑक्सीजन ब्लड को किसमें ले जा रही होती है? लंग्स में ले जा रही होती है, लंग्स में ले जा रही है। लंग इससे क्या कर देता है? प्यूरिफाई कर देता है, यानी कि डीऑक्सीजन ब्लड को ऑक्सीजनेटेड कर देता है। इसमें से क्या जा रही होती है? पल्मोनिक वेन जा रही होती है। कितनी जा रही होती है? 4 जा रही होती है, जो ब्लड को क्या कर देती है? लेफ्ट एट्रियम में कर देती है। इसी सर्कुलेशन को क्या बोलते हैं हम? पल्मोनिक सर्कुलेशन बोलते हैं, जो कि स्टार्ट हुआ राइट वेंट्रिकल से और एंड किसमें हुआ? लेफ्ट एट्रियम के अंदर। क्या कहा हमने? पल्मोनिक सर्कुलेशन क्या है? जो कि स्टार्ट होता है राइट वेंट्रिकल से, खत्म कहां पे होता है? एंड कहां पे होता है? तो लेफ्ट एट्रियम के अंदर क्या होता है? एंड होता है। एक ऐसा लेसर सर्कुलेशन, यानी छोटा सर्कुलेशन है। ठीक है, बात कर लेते हैं स्टार्ट कहां से होता है। तो स्टार्ट कहां से होता है? राइट वेंट्रिकल से, राइट वेंट्रिकल से। और एंड कहां पे होता है इसका? एंड की बात करें तो एंड कहां होता है? लेफ्ट एट्रियम के अंदर क्या होता है इसका? एंड होता है, लेफ्ट एट्रियम। अब इसके फ्लो चार्ट बना लेते हैं कि फ्लो चार्ट कैसे होता है। ठीक है, वैसे तो आपको समझ में ही आ गया होगा, राइट वेंट्रिकल से किस में गया? लंग्स में गया, लंग्स किस में आया? लेफ्ट एट्रियम के अंदर आया। ठीक है, पल्मोनिक सर्कुलेशन का क्या पढ़ लेते हैं हम? फ्लो चार्ट पढ़ लेते हैं। फ्लो चार्ट क्या पढ़ेंगे? फ्लो चार्ट, चार्ट तैयार करते हैं। स्टार्ट कहां से हुआ? कहां से हुआ? राइट वेंट्रिकल से। कहां से स्टार्ट हुआ? राइट वेंट्रिकल से क्या हुआ? स्टार्ट हुआ। ये राइट वेंट्रिकल से क्या कर दिया हमने? स्टार्ट कर दिया। राइट वेंट्रिकल से ब्लड किस में आया? किस में आया? पल्मोनिक आर्टरी के अंदर, पल्मोनिक आर्टरी, पल्मोनिक आर्टरी के अंदर आया। पल्मोनिक आर्टरी से ब्लड किस में गया? लंग्स में गया। किस में गया? लंग्स में गया। अब लंग्स में क्या हुआ? गैसेस का एक्सचेंज हुआ, यानी ब्लड क्या हुआ? प्यूरिफाई हुआ। लंग्स ने क्या कहा ब्लड से? लंग्स ने ब्लड से कहा कि भाई तू ऑक्सीजन ले ले और कार्बन डाइऑक्साइड दे दे। तो ब्लड ने क्या कहा? ब्लड ने कहा कि ले भाई तू ऑक्सीजन ले ले और कार्बन डाइऑक्साइड ले ले और ऑक्सीजन दे दे। यानी कि लंग्स ने क्या लिया? कार्बन डाइऑक्साइड ले ली और ऑक्सीजन ब्लड को दे दी। तो यहां से क्या हुआ? ब्लड प्यूरिफाई हो गया। प्यूरिफाई होकर ब्लड किसमें गया? किसमें गया? पल्मोनिक वेन के अंदर। किसके अंदर? पल्मोनिक वेन के अंदर, पल्मोनिक वेन। पल्मोनिक वेन से ब्लड किसमें गया? किसमें गया? राइट एट्रियम के अंदर, नहीं लेफ्ट एट्रियम के अंदर। किसके अंदर? लेफ्ट एट्रियम के अंदर।
ये हमारा हुआ क्या, पल्मोनिक सर्कुलेशन। कहां से हुआ, राइट वेंट्रिकल से स्टार्ट हुआ, राइट वेंट्रिकल से किस में गया, पल्मोनिक आर्टरी में गया, पल्मोनिक आर्टरी से लंग्स में गया, लंग्स के अंदर क्या हुआ, प्यूरिफाई हुआ ब्लड का, प्यूरिफाई यानी कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किस में चेंज हो गया, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में चेंज हो गया। अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड किस में गया, पल्मोनिक वेन में गया, पल्मोनिक वेन से किस में गया, लेफ्ट एट्रियम में चला गया। तो आज का टॉपिक ही हमारे दोनों आज क्लियर होते हैं। एंड मुझे आशा है कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जो भी डाउट हो उन्हें कमेंट करें। थैंक यू टू ऑल।